मध्य प्रदेश में इस वक्त सोयाबीन का मुद्दा गर्माता जा रहा है। किसानों का आक्रोश लगातार देखने को मिल रहा है। सोयाबीन के किसान उपज का सही दाम नहीं मिल पाने को लेकर खासे नाराज हैं। इस बीच किसान नेता सरवन सिंह पंढेर ने एक्स पर मध्य प्रदेश के किसानों का एक वीडियो शेयर किया है। उन्होंने कहा कि बारिश हो या गर्मी फिर सर्दी, लेकिन किसान न खेत में लड़ने से डरता है और न सड़क पर। मध्य प्रदेश का किसान सोयाबीन के भाव के लिए आज बारिश में प्रदर्शन कर रहा है।